गाइस, मैं आज आप लोगों को ऐसे पौधे के विषय में बता रही हूँ जो कि काफ़ी इफ़ेक्टिव है। अगर किसी व्यक्ति को कफ हो गया हो, अगर वायु दोष हो, अगर किसी को गठिया की शिकायत हो गई हो, ऐसी स्थिति में व्यक्ति को एलियम सटाइवा, जो कि लहसुन, सभी जानते हैं लहसुन कितना फायदेमंद है। यही लहसुन जो कि एलियम सटाइवा के नाम से होम्योपैथिक मेडिसिन है, और होम्योपैथिक मेडिसिन जहाँ मिलती है वहाँ आसानी से मिल जाएगी। एलियम सटाइवा जो कि किसी भी व्यक्ति को अगर कफ की बीमारी है, हमेशा कफ लगता है, गले में बना रह रहा है और उससे उसे छुटकारा नहीं मिल पा रहा है। अगर किसी को गठिए की बीमारी है, चलने फिरने में तकलीफ हो, ऐसे व्यक्ति को एलियम सटाइवा लेना चाहिए। खांसी हो, खांसी कम नहीं हो रहा हो, तो अगर एलियम सटाइवा ले तो उसकी खांसी दूर हो जाएगी। वायु दोष हो, अगर सुबह सुबह कोई भी व्यक्ति सुबह उठकर 3 लहसुन की कली अगर खा लेता है तो दिन भर उसका शरीर निरोग बना रहेगा, उसे किसी तरीके का रोग उत्पन्न नहीं होगा। उसमें इतनी एंटीऑक्सीडेंट चीजें हैं जो कि काफी फायदेमंद है। इसलिए हर आदमी को ये लहसुन कच्चा भी खाना चाहिए, पकाकर भी खाना चाहिए। अगर संभव ना हो तो उसे एलियम सटाइवा, उसे मेडिसिनल प्रॉपर्टी के रूप में आप होम्योपैथिक दुकान से ले सकते हैं, जो कि किसी भी व्यक्ति को रोग मुक्त कर सकता है। शरीर में किसी भी तरह का दर्द हो, गठिया का दर्द, वायु का दर्द, असहनीय पीड़ा हो, कफ हो, खांसी हो, हर तरीके के रोगों में ये काफी फायदेमंद है। इसलिए मैं चाहूंगी कि आप लोग लहसुन का प्रयोग शुरू कीजिए, और जिनको लेने में दिक्कत हो वो होम्योपैथिक मेडिसिन के रूप में इसे लें। और मैं चाहूंगी कि आप लोग इसका उपयोग हमेशा करते रहें। जाड़े में तो जरूर करें, क्योंकि लहसुन थोड़ा गर्म होता है और ये जाड़े में ज्यादा उपयोगी है। इसे कोई भी ले सकता है। अगर छोटे बच्चे हों तो 1-1 बूंद लें, बड़े बच्चे हों तो 3-3 बूंद लें। और इसी के साथ मैं जय श्री कृष्ण, जय श्री